ये बन रहा है परवल आलू का भुजिया और यहाँ बन रहा है दाल। बट ये नहीं है मुद्दा, ये नहीं है मुद्दा, ये है कि सिज्जू कहाँ है। और सिज्जू है यहाँ फ्रिज कंटेनर के अंदर टमाटर खाते हुए। सिज्जू कैसा फील कर रही हो तुम? कैसा फील कर रही हो बताओ? अच्छा फील कर रही हो?